नंबर 12 है और लेक्चर नंबर 13 है। इसमें साउंड की दिक्कत है और साउंड का इशू है। सुन जाएगी, बीच में सुनेगी। आपको घबराने की बात नहीं है। जो लेक्चर है ये नोटिंग के लेक्चर थे, नोट्स मेंटेन करने वाले और नोट्स प्रिपेयर करने वाले लेक्चर थे। तो आपने अगर नोट कर लिया तो दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें एक समझने वाली बात सिर्फ इतनी सी थी। तो जो लेक्चर नंबर 13 है, जो लेक्चर नंबर हमारा 13 रहने वाला है, उसमें मैंने एक लास्ट में जितना आप नोट कर लोगे उसका लास्ट में एक 50 रुपये की लिमिट लिखवाई है पेमेंट वोचर की। तो बस उसमें समझने वाला यही है, ये 50 रुपये कहाँ से आए हैं। ये अकॉर्डिंग टू इनकम टैक्स एक्ट है। इनकम टैक्स एक्ट के अकॉर्डिंग अगर 50 से ज़्यादा पेमेंट हो जाती है आपको पेमेंट वोचर बनाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप प्रैक्टिकली देखोगे तो आप लोगों को वोचर बनाने के साथ साथ उस वोचर के ऊपर जिस बंदे को पेमेंट करोगे उसके साइन भी करवाने होंगे। फिर उस बंदे का आइडेंटिफिकेशन के लिए उसका आधार कार्ड और पैन कार्ड भी लेना होगा, साथ में मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी लेनी होगी। अगर आधार कार्ड के ऊपर पैन कार्ड के ऊपर लेटेस्ट फ़ोटो ना हो तो उसकी आपको लेटेस्ट फ़ोटो भी क्लिक करनी होगी आइडेंटिफिकेशन के लिए। तो बस समझने वाली बात दोनों लेक्चरों में इतनी थी। बाकी जो लेक्चर हैं थे, ये जो लेक्चर नंबर 12 और लेक्चर नंबर 13, ये सिर्फ नोट्स बनाने वाले लेक्चर थे, इसलिए मैंने नोट्स बनवाए हैं। और इसमें ज़्यादा कुछ समझने वाला नहीं था, समझा मैंने पहले दिया था उसको। उसके जो नोट्स हैं वो लेक्चर नंबर 12 और लेक्चर नंबर 13 में मैंने करवा दिए हैं। तो इसलिए मैं इस वॉइस को, इस रिकॉर्डिंग को साथ में डाल रहा हूँ कि आपको कोई दिक्कत ना आए। ये रिकॉर्डिंग लेक्चर नंबर 12 और लेक्चर नंबर 13 के बाद रहेगी। जय हिंद, जय भारत।